यहाँ एक और नज़रिया मैं वाज़ कर दूँ जो हमारे यहाँ राइज है जब यहाँ पर फ़ी सबी अमवात और शुहदा की दलील पेश की जाती है वो कहा जाता है कुरान की आयात के ज़मन में कि बलाहया उनके वो ज़िंदा हैं वल कि ला तश्र तुम्हें शुरू नहीं है याबल आइंदा रबी नजुन बल्कि वो ज़िंदा हैं अपने रब के पास रिस दिए जाते हैं तो यहाँ से फिर क़यास शुरू होते हैं क़यास शुरू होते हैं और क़यास करते करते अब ये आता है मामला कि जब शुहदा ज़िंदा हैं तो अम्बिया तो ज़िंदा ही ज़िंदा हैं क्योंकि वो कहते हैं कि क़ुरान के अंदर लिखा है उलायक लजीना अन अल हिम मिनन नबीन वद्दीन व शुहद व सालहीन अब इन्होंने यहाँ पर तबकाल बनाना शुरू किए इस आयत के ज़िमन में उन्होंने कहा देखो सबसे पहले जिक्र आया नबीयीन का फिर सिद्दीकीन का जिक्र आया फिर शुहदा का जिक्र आया फिर साल का ज़िक्र आया अब इस आयत में तो शुहदा का ज़िक्र आया तो इनसे पहले किसका ज़िक्र आया नबीयीन का जब शुहदा ज़िंदा है तो नबी तो ज़िंद ही ज़िंदा हैं और फिर इसके ऊपर रिवायात पेश कर दी जाती हैं मैं एक किताब देख रहा था बहीकी से मनसूब है एक हदीस लिखने वाले आलिम 300-400 हिजरी के अंदर कुछ किताबें सुनन के नाम से भी लिखी हैं बहुत सारी किताबें मनसूब हैं हयातबिया के नाम से वो किताब मैं देख रहा था और मैं उस टाइम सोच रहा था मैंने कहा इनको क्या ज़रूरत थी ये किताब लिखने की उस किताब के ऊपर जिसने तहक़ीक पेश की है रिवायात के ऊपर उसने उन तमाम रवायात के ऊपर रद्द भी पेश किया है कि ये जो रिवायात पेश कर रहे हैं इतनी ज़्यादा बातिल और मौजू हैं कि इनकी बुनियाद पर किस तरीके से कोई नज़रिया बनाया जा सकता है क्योंकि आम तौर तो पर रवायत हदीस में क्या बल्कि फ़िक के जो मुख्तलिफ़ इमाम हैं उनके नज़दीक ये मसला मुसलम समझा जाता है कि खबरें वाहिद से अकीदा अखज नहीं किया जा सकता ख़बर वाहिद से अकीदा अखज नहीं किया जा सकता अगरचे वो सही हो और ये ख़बर वाहिद से ज़रीफ़ ख़बर वाहिद से जो रिवायात ज़रीफ़ है उससे रिवायात से नज़रियात को अखज़ करके और लोगों के सामने बेबांग दोहल एलान करते हैं कि हाँ हम भी अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं युसलून सलाद कर रहे हैं अलम्बिया व हियाया उनफ़ी कबूरी ही मिसलू के अल्फाज उसी हयातलम्बिया वाली किताब के अंदर भी मौजूद हैं और एक और किताब मैंने पढ़ी थी मुस्त के नाम से थी मुझे अभी उसका सही तरह से नाम याद नहीं आ रहा उस किताब का हदीस की किताब का पता नहीं क्या नाम था मैं भूल रहा हूँ उस नाम को बहरअल हयातलम्बिया के अंदर तो वो रिवायत मौजूद है अगर वो इन रिवायत को नहीं लिखते तो कौन सा इल का खजाना ख़त्म हो जाना था लोग इस बात को सुनते और वो नसीन मनसिया होकर भूली बिसरी होकर लोगों के पास से ख़त्म भी हो जाती लेकिन उन्होंने क्या किया कि इसको लिख कर महफूज कर दिया तो लोगों के पास लिखत में जब चीज़ मौजूद थी और उसके ऊपर ज़माने गुज़रते चले गए तो वो मुकद्दस होते होते दीन बन गई लोगों के अंदर मजहब के तौर तो पर राइज कर दी गई ये अगर नहीं लिखते तो कौन सा बहुत बड़ा इल्म का खजाना ज़ाया हो जाना था लोगों की बातें ही तो थी जिनको उन्होंने अल्लाह रसूल से मनसूख कर दिया था उन्होंने उसको सनत दे देकर सहारे दे देकर मजबूती दे देकर दीन के नाम पर लोगों में राइज किया है तो सबसे बड़े मुजरिम तो वो हैं जिन्होंने इस बातिल और मन घरत बातों को अल्ला रसूल से मनसूख करने वालों के साथ देते हुए अपनी किताबों में नकल किया है सबसे बड़े मुजरिम वो हैं उनमें आप कितने ही बड़े नाम बयान करते रहें या अदना दर्जे के मुहदस करार देते रहें या किसी को मशहूर कर देने से उसका जुर्म ख़त्म नहीं हो जाता जुर्म जुर्म रहता है नहीं करते नहीं लिखते किसने कहा था किसी ने कुछ सर पे खड़ोगे ज़बरस्ती था कि तुम लिखो इन चीज़ों को और लोगों में आगे फैलाओ ताकि लोग उसके मुताबिक नज़रियात बनाना शुरू करें ऐसे नजरियात जिसका कुरान के अंदर जिक्र और शाइबा तक मौजूद नहीं है लोगों में उसको राइज कर दिया आज भी लोगों के पास वो किताबें मौजूद हैं लोगों को बयान कर रहे होते हैं कि देखो इस हदीस की किताब के अंदर ये हदीस लिखी हुई है अल्लाह के वसूल से ये बयान किया जा रहा है लोगों की आंखें झुक जाती हैं अल्लाह के वसूल का नाम आता है कहते हैं ठीक है अल्लाह के वसूल ने फरमाया है तो हदीस होगी और मानना शुरू कर देते हैं कि अलम्बिया व हया फिर ही मिसलू अब लोगों के जहन में नज़रियात पैदा कर दिए हैं नबी अपनी खबरों में ज़िंदा हैं और नमाज अदा कर रहे हैं वो तो मुस्लिम की रिवायत तस्करा शब माज वाले वाक्य में बयान किया था, था ना मैंने पूरा तफसील वाकज की मैंने वीडियो मेरी चैनल पर मौजूद भी है बहुत तफसल से हमने वाक़ मराज को तो देखा था उसमें भी जिक्र आया मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के रसूल अल्ला मराज के मुक़े पर जा रहे हैं तो मूसा रसूलुल्लाह अल्लाह के नबी मूसा अपने कबर के अंदर नमाज अदा कर रहे हैं कुरान तो कहता कहते हैं वबुदरबा का यकीन आम तर्जुमे के मुताबिक कर लीजिए अपने रब की इबादत यहाँ तक करो यहाँ तक के तुम्हारे पास यकीन आ जाए और यकीन के तो तर्जुमा मुतरजमन मुफ़सरीन सब के सब मिलकर करते हैं कि मौत आ जाए वाह बलियाती वक़ाती माँ दुम तो हैया मुझे तो वसीयत की है मेरे रब ने उसने मुझे वसीयत की है किस चीज़ की वसीयत की, उस की। है सलाया वज़ा की माँ दुम तो हैया जब तक मैं ज़िंदा हूँ और हमारे यहाँ रिवायात की रोशनी में पेश करते रहते हैं कि अल्लाह के रसूल अपनी कब्रों में नमाजें अदा कर रहे हैं तमाम अम्बिया तमाम रसूल और हम उसको मानते रहते हैं हम देखते ही नहीं कुरान के अंदर क्या लिखा हुआ है तो्बिया व हयाफ़ी ही मसल्ल वाली रवायत हयातुलम्बिया वाली किताब के अंदर बाकायदा मौजूद है उस सनात के ऊपर लोगों ने तबसरे किए हैं बयान किया है कि ये बिल्कुल बाकी लोग मौजू है लेकिन उस सनात के ऊपर लोगों की बयान करदा बातें लोगों के मुताबिक भी नहीं समझना चाहते हैं बस मुझे फुला आलिम ने ये बात बयान कर दी है उनका तब मेरी नज़र में बहुत है अब तो मुझे माननी माननी है उन्होंने कहा है कि हाँ ये रिवायत है और ये दीन का नज़रिया है तो मैं राइज इसको मानूंगा ही इस पर अपनी नज़रिए की बिना करूंगा ही उसके अंदर यही तो लिखा हुआ है कि अम्बिया उसी हैत्बिया के अंदर लिखी हुई है एक रिवायत कि 40 दिन के बाद अम्बिया की रूहों को उनके जिसम के अंदर वापस लौटा दिया जाता है ये बायदा अल्फाज है उसके अंदर चालीस दिन के अम्बिया के जिसमों के अंदर लौटा दिया जाता है तो अम्बिया अपनी कब्रों में हयात हो जाते हैं ऐसे हयात हो जाते हैं ये मैं ख़ुद से कह रहा हूँ उसमें ये नहीं लिखा कि ऐसे हयात हो जाते हैं लोगों में ये नज़रिया राइज है ऐसे हयात हो जाते हैं जैसे कि इंसान दुनिया के अंदर हयात होता है और बाकी इन्होंने क्या मुबालक आरियाँ की हैं वो किसी किस्सा ख़्वा खतीब के बयान में आपको मिल जाएगा बड़ी वाफिर मकदार में ये खुतबे मौजूद हैं जिसके अंदर ये बातें की जाती हैं मुझे उसको नक़ल करने की भी ज़रूरत नहीं है वो कहते हैं कि अम्बिया अपनी कब्रों में हयात है क्योंकि जब शहीद जिंदा हैं तो अम्बिया तो जिंदा ही जिंदा हैं ना तो यहाँ पर कुरान ने शहीद का लव इस्तेमाल किया जो जाकर वहाँ पर जो आयत व शहदाए व साल वाली पेश की जाती है वहाँ से इसका रब बनाया जाए ना तो कुरान ने यहाँ पर फ़ी सभी अमवाद को शहीद करार दिया है ना ही इस आयत में जो बल अया लिखा है उसका मतलब ये है कि वो ज़िंदा हैं ऐसे ज़िंदा हैं जैसे कि तुम अपनी दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजारते हो बल्कि यहाँ तो बकायदा लिखा है वजाक ला तशर तुम्हें शुरू ही नहीं है उस ज़िंदगी का लेकिन जब अम्बिया या सुलह या बुज़ुर्गों के बारे में ये बयान करते हैं कि अपनी क़बरों में वो ज़िंदा हो जाते हैं तो बिल्कुल शुरू के साथ बयान कर रहे होते हैं कि ऐसा है उनकी ज़िंदगी का मामला तो वला कि ला तशर का फिर मैं क्या करूँ फिर मैं कैसे समझूँ मैं इस बात को समझू वला के ला तशरुन के मुझे शाऊर नहीं है या जो आप मुझे बता रहे हैं आप मुझे शुरू से आगाह कर रहे हैं मैं आखिरी बात को कबूल करना शुरू कर दूँ कुरान ने तो मुकम्मल नफ़ी कर दी है इस चीज़ की पूरे कुरान के अंदर बार बार ये वाली आयात जो आती हैं इन तद ला यसमा दुआ बार बार कुरान बयान कर रहा होता है बहुत तफसील से मैं इसको बयान करूँगा इनके मकाम पर जाकर बहुत सारी आयात हैं जो एक सेशन के अंदर मुकम्मल भी करना मुमकिन नज़र नहीं आ रहा मुझे बुनियादी बात तो यही बताई ना मैंने कि कुरान के अंदर तो इशारा तक मौजूद नहीं है जिन आयत से आप रब अदा करने की कोशिश कर रहे हैं इस आयत नंबर 154 के अंदर शुहदा का लफ्ज़ मौजूद नहीं है तो आप उसको किस तरह से चश्मा कर सकते हैं इन चीज़ों के ऊपर कि हाँ शुहदा वो होते हैं जो अल्लाह के रास्ते में अपनी जान दे देते हैं कुरान ने, ने शुहदा जो बयान किया वो मैं कितनी बार बयान कर चुका हूँ वल लजीन अमन ही उलए कम सिद्दीकून व शुहदा अल्लाह ने तो अल्लाह और उसके वसूल पर ईमान लाने वालों को शहीद भी कहा है और सिद्दीक भी कहा है और अगर आप कहते हैं कि शहीद जिंदा है, तो जितने भी अल्लाह और उसके वसूल पर ईमान लाते हैं वो सबके सब, सब ज़िंदा ही जिंदा हैं, वो सारे ही जिंदा हैं ये बात भी समझने वाली है तो वो इस आयत की रोशनी में कुरान की दीगर आयत की रोशनी में जो आपने रब बनाया है उसकी बुनियाद ही कमज़ोर है उसकी रोशनी में तो साबित हो जाता है कि जितनी रवायात लंबिया वया फिरबूरी मिसल वाली हैं ये सब की सब बातिल बातिलें मैंने कुछ आयत जो पेश किए हैं मादुम तो हैया वब्ब का हता यती यकीन उससे बात समझ आ गई होगी कि इबादत का हक जब तक है जब तक के इंसान के पास यकीन ना आ जाए तर्जुमे उठाकर देख लीजिए ख़ुद मुदर्जिमी ने इसको ऐसे ही बयान किया है वो सब के सब रिवायत बातिल हैं सनत के एतबार से भी बातिल हैं मतन के एतबार से भी बातिल हैं बातिल हैं झूठ दर झूठ है।, है जुल्म दर जुल्म है लोगों के अंदर इस चीज़ों को राइज किया हुआ है झूठ को